हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को बताने वाले हैं कि Realme Narzo 70 Pro 5G में आप रिंगटोन कैसे लगाओगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना, आपको ज़रूर समझ में आएगा। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे आना, यहाँ पे लिखा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखोगे रिंगटोन लिखा होगा, रिंगटोन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप लगा सकते हो, ठीक है। अब आ जाना है बैक, जो आपको अच्छी लगे वो आप लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रिंगटोन लिखा होगा, रिंगटोन की वॉल्यूम जोर धीरा कर सकते हो, ठीक है। फिर आ जाना बैक। आप लोग इस तरीके से रिंगटोन लगा पाओगे, ठीक है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।